हेलो गाइस, माय नेम इज़ रचना नवानी। वेलकम टू बाइकैम ट्यूटोरियल। आज के लेक्चर में हम फाइलम सिलेंट्रेटा के ऊपर डिस्कस करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने फाइलम पोरीफेरा के ऊपर डिस्कस करा। पोरीफेरा में हमने उन ऑर्गेनिज्म को इंक्लूड करा। पोरीफेरा मीन्स जो बोर बियरिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको हमने पोरीफेरा में इंक्लूड करा। आज हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर ऑफ फाइलम सिलेंट्रेटा के ऊपर डिस्कस करेंगे। अब देखिएगा इनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स क्या होते हैं। ये भी एक्वेटिक इन नेचर होते हैं, बट ये मराइन वाटर प्लस एक्वेटिक मीन्स फ्रेश वाटर दोनों ही जगह रहते हैं। इसके साथ साथ ये क्या होते हैं, ससाइल एंड सिलेंड्रिकल बॉडी इनकी होती है। ससाइल मीन्स जो अपने आप को इरेक्ट रख सके उनको हम ससाइल कहते हैं, ठीक है। सिलेंड्रिकल मीन्स इनकी बॉडी क्या होती है, सिलेंडर शेप में होती है, होलो होती है। तो जैसे कि हमने एग्जाम्पल हाइड्रा का दिया। बॉडी इनकी किस तरीके से होती है, डिप्लोब्लास्टिक होती है। अब डिप्लोब्लास्टिक सारे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स जो कि हर क्लासिफिकेशन में हर फाइलम के अंदर हम पढ़ते हैं वो हमने प्रीवियस चैप्टर जब स्टार्ट करने के साथ साथ हमने पढ़ा था। डिप्लोब्लास्टिक, डिप्लो मीन्स टू क्या होती है, इसमें टू जर्म लेयर होती है जिनको हमने डिप्लोब्लास्टिक का एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म, ठीक है। तो ये डिप्लोब्लास्टिक in नेचर होती है। उसके साथ साथ टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इसमें होता है। सबसे पहले जो प्रिमिटिव होंगे सेल्यूलर होगा और यहाँ पर ग्रुप ऑफ सेल्स क्या बनाएंगे, टिश्यू। तो इनकी बॉडी में टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा। सिमेट्री कैसी होगी इनकी सिमेट्री होगी रेडियल। अब रेडियल सिमेट्री क्या होती है, जब किसी भी ऑर्गेनिज्म को किसी भी एक्सिस से हम कट करते हैं या किसी भी प्लेन में, तो उनकी सिमेट्री इसकी और इसकी सिमेट्री, इसकी सिमेट्री, इसकी सिमेट्री क्या होती है, सेम। तो ऐसे सिमेट्री को हम क्या कहते हैं, यहाँ पर क्या होता है हमारे पास रेडियल सिमेट्री को शो करता है। नेक्स्ट है सिमेट्री कैसी होती है, रेडियल। किसी भी एक्सिस से आप इनको कट करते हो तो उस एक्सिस में क्या होता है, यहाँ पर इसके दोनों ही हेल्प्स क्या होंगे, एक दूसरे के सिमिलर होंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, हमारे पास रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। नेक्स्ट है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। इसकी बॉडी में गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी प्रेजेंट होगी, वो हम थोड़ा अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी का क्या काम होता होगा, फूड का स्टोरेज करना एंड फूड के डाइजेशन में हेल्प करना। तो इसमें थोड़ा ये एडवांसमेंट आ गया। तो इसकी बॉडी में क्या होती है, कैविटी प्रेजेंट होती है, जो जिस कैविटी को हम गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी कहते हैं। अब डाइजेशन इसमें होता है, लेकिन डाइजेशन इसमें इंट्रासेलुलर डाइजेशन भी हो रहा है और एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन भी होता है, ठीक है। बॉडी के अंदर भी डाइजेशन होता है, बॉडी के बाहर भी डाइजेशन होता है। तो डाइजेशन दोनों ही तरीके से हो रहा है, इंट्रासेलुलर डाइजेशन एंड इंटरसेलुलर डाइजेशन। तो इंटरसेलुलर डाइजेशन के लिए इसकी बॉडी के अंदर क्या बने होंगे, वैक्यूल्स बने होते हैं, जिसमें कि जिनकी मदद से क्या होता है, फूड की स्टोरेज होगी और डाइजेशन करेगा फूड में। नेक्स्ट है आपके पास प्रेजेंट इन सिंगल ओपनिंग। बॉडी में ये इंपॉर्टेंट है, बॉडी में क्या होती है, एक ही ओपनिंग होती है, बॉडी में एक ही ओपनिंग होती है। उस ओपनिंग की मदद से फूड को ये डाइजेस्ट भी करता है, फूड को इंटेक भी करेगा और उसी ओपनिंग की मदद से ये क्या करेगा, फूड का जो अनडाइजेस्ट फूड है उसका एक्सक्रीशन भी बाहर करेगा, बॉडी के बाहर भी करेगा। तो इसलिए इनमें क्या होता है, इनकी बॉडी में क्या होता है, सिंगल ओपनिंग होती है, जो कि इंपॉर्टेंट है। कैसे ओपनिंग होती है, सिंगल ओपनिंग होती है। डाइजेशन एक्स्ट्रा इंटर और इंट्रासेलुलर होती है, ओपनिंग क्या होती है, सिंगल ओपनिंग होती है। और इस ओपनिंग को हम ब्लाइंड सैक बॉडी कहते हैं, ठीक है। तो इसी ओपनिंग की मदद से यहाँ पर डाइजेशन एंड एक्सक्रीशन दोनों ही प्रोसेस कंसिस्ट हो रहे, कंप्लीट हो रहे। तो डाइजेशन और एक्सक्रीशन के लिए इनकी बॉडी में केवल एक ही ओपनिंग होती है, ये इंपॉर्टेंट है। जो इनका बॉडी का जो स्केलेटन होता है, बाहरी कंकाल कहते हैं जो हम इसको, वो किसका बना होता है, आउटर मोस्ट सबसेल किसकी बनी होती है, कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, जिसकी वजह से ये थोड़ा हार्ड होते हैं। क्योंकि इनकी बॉडी किससे बनी है, कैल्शियम कार्बोनेट से कंपोज्ड है। जो आउटर मोस्ट सबसेल है इनकी बॉडी का, तो वो कैल्शियम कार्बोनेट से कंपोज्ड होता है। नेक्स्ट है हमारे पास रिप्रोडक्शन। अब हम लास्ट में आ गए, सारी चीज़ें पढ़ी, लास्ट में हम रिप्रोडक्शन पे आते हैं। रिप्रोडक्शन इसमें ये क्या होते हैं, हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, मीन्स ये बाइसेक्सुअल होते हैं। बाई मीन्स दो, ठीक है। तो मीन्स मेल एंड फीमेल सेक्स ऑर्गन सेपरेट होते हैं, तो ये बाइसेक्सुअल होते हैं,
और इसके साथ साथ मीन्स एक ही ऑर्गेनिज्म में मेल एंड फीमेल सेक्स ऑर्गन मौजूद होते हैं, उनको हम बाइसेक्सुअल कहते हैं। एसेक्सुअल इसमें रिप्रोडक्शन होता है, लेकिन फ्रेगमेंटेशन की मदद से इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। हाइड्रा हम इसका एग्जांपल दे रहे हैं, तो हाइड्रा में क्या होता है, बर्डिंग भी होता है, तो ये हमारे पास एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के एग्जाम्पल हैं। कंटेन नर्व सेल, ये इसका इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, इससे पहले किसी में नर्व सेल्स नहीं होते हैं, ठीक है। तो सिलेंट्रेटा में नर्व सेल्स कंटेन होते हैं, नर्व सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास फर्स्ट फाइलम है जो कि नर्व सेल को कंटेन करता है, या जिसमें नर्व सेल्स पाई जाती है। अब इसमें नर्व सेल्स पाई जाती है तो इट मीन्स इसमें क्या होता है, सेंसेशन होता है, ठीक है। तो इसमें क्या पाई जाती है, नर्व सेल्स पाई जाती है, ये इसका एडवांस कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। क्या पाई जाती है, इसमें नर्व सेल्स पाई जाती हैं, जिसकी वजह से ये फर्स्ट फाइलम है जिसमें कि नर्व सेल्स पाई जाती है। अब लास्ट में पढ़ते हैं हम कि इस फाइलम में के एग्जाम्पल क्या क्या है। सी एनीमोन इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। फाइसेलिया इसका एग्जाम्पल है, ऑरेलिया इसका एग्जाम्पल है, जेलीफिश इसका एग्जाम्पल है, एंड हाइड्रा इसका एग्जाम्पल है। तो आप एग्जाम्पल भी आपको लर्न होने चाहिए कि इस फाइलम में कौन कौन से एग्जाम्पल आते हैं। सी एनीमोन, जेलीफिश, हाइड्रा एंड ऑरेलिया इसके एग्जाम्पल्स में आते हैं। एक बार दोबारा से हम रिवाइज कर दें, कुछ वर्ड्स क्या होते हैं, आप पहली बार सुन रहे हैं, नए वर्ड है, लेकिन अब आपकी प्रैक्टिस हो जानी चाहिए, क्योंकि हम ये बार बार रिपीट कर रहे हैं, हर फाइलम में हमारे पास आएगा। अगर आप इसको रटोगे नहीं, ध्यान से पढ़ोगे, प्रैक्टिस करके पढ़ोगे, दोबारा दोहराओगे, बार बार पढ़ोगे, तो आपके समझ में आ जाएगा। अगर आप रटने का प्रयास करोगे तो आपके समझ में नहीं आने का। देखिएगा, फाइलम सिलेंट्रेटा। अब सिलेंट्रेटा मीन्स इनकी बॉडी सिलेंडर की तरह होती है, नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है। हर किसी की नहीं होती, कुछ ऑर्गेनिज्म की होती है। फाइलम सिलेंट्रेटा क्या होते हैं, एक्वेटिक होते हैं। एक्वेटिक मीन्स जो पानी में रहते हैं। इसके साथ साथ कुछ क्या होते हैं, फ्रेश वाटर में रहते हैं, कुछ क्या होते हैं, मराइन इन नेचर होते हैं। यहाँ तक बॉडी इनकी क्या होती है, डिप्लोब्लास्टिक होती है। सेल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इसमें पाया जाता है। इसके साथ साथ इनकी सिमेट्री क्या होती है, रेडियल सिमेट्री इनकी बॉडी में पाई जाते हैं। कहीं से भी आप किसी भी प्लेन से, किसी भी एक्सिस से कट करो तो टू इक्वल हेल्स इसमें मतलब सिमेट्री दोनों ही तरफ क्या होती है, सेम होती है। टू इक्वल हेल्स तो क्या होते हैं, आइडेंटिकल हेल्स किसमें बोलते हैं, बाइलेटरल सिमेट्री में। डाइजेशन इसमें दो तरीके से होता है, इंटर और इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है। बॉडी के अंदर भी बाहर भी वैक्यूल्स इसमें पाए जाते हैं, फूड के स्टोरेज एंड डाइजेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। इसकी बॉडी में सिंगल ओपनिंग होती है, जिसकी मदद से डाइजेशन भी हो रहा है और एक्सक्रीशन भी हो रहा है। स्केलेटन किसका बना हुआ है कैल्शियम कार्बोनेट का इसका स्केलेटन बना हुआ है। इसके साथ साथ रिप्रोडक्शन सेक्सुअल और रिप्रोडक्शन इसमें एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों ही टाइप के होते हैं। रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल फ्रेगमेंटेशन एंड बडिंग की हेल्प से होता है। इसमें पहला फाइलम है जिसमें नर्व सेल्स पाई जाती हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। जिसमें नर्व सेल्स होती है उसमें सेंसेशन होता है, मैसेज को कन्वे करते हैं, ये आपको अच्छी तरीके से पता है। इसके एग्जाम्पल क्या होंगे, सी एनीमोन, ठीक है, जेलीफिश और ऑरेलिया इसके हाइड्रा इसके एग्जाम्पल्स में आते हैं। तो इस तरीके से आप बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा, रिवाइज करो टॉपिक को, आपकी समझ में आ जाएगा। तो आई थिंक कि आपको ये लेक्चर समझ में आएगा। तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।